अभी ये चले हाँ चल गई गेम। अभी ये उल्लू एक जैसे मिलाने हैं ऐसे, ये गेम पूरी हो जाएगी। ये रेड डिफेंड नेक्स्ट राउंड में काफ़ी चलेंगे। हाँ चल गई गेम। अभी ये उल्लू एक जैसे मिलाने हैं ऐसे, ये गेम पूरी हो जाएगी। रेड डिफेंड
एक जैसे मिलाने हैं ऐसे तीनों गेम प्ले हो जाएगी रेड पे चलते हैं ब्लू पे करेंगे ग्रीन पे चलते हैं और ग्रे के साथ ग्रीन मिलाएंगे my channel subscribe like share and comment हेलो गाइस कैसे हैं आप सब ये ब्राउन पे तो ब्राउन नहीं है ब्राउन हो गया बट ये भी थोड़ा जल्दी कर रहा है अब अगला करें अब इन सब पे अलग अलग करेंगे ऐसे ये ब्लू वाला कर देंगे ब्लू वाला अलग हो गया अभी ये ब्लू पूरा हो गया चलो ये भी पूरा हो गया अभी ब्राउन भी पूरा अभी नेक्स्ट राउंड में कौन करेंगे ग्रीन है कैरेट कलर कैरेट कलर कैरेट कलर ब्लू कलर ग्रे कलर अब इन सबको अलग अलग करेंगे अलग हो गए अलग हो गए तो ये खुद पे खुद उड़ जाएंगे मुकम्मल हो जाएगा ग्रीन वाले उड़ गए अभी ऑरेंज कलर ऑरेंज कलर पूरा ये भी ग्रे भी गया और ब्लू कलर पूरा अच्छा नंबर 5 अच्छी गेम है ग्रीन कलर भी अलग हो गया ये ग्रीन कलर पूरा हो गया और ब्लू ये भी पूरा हो गया ये भी हो गया पिंक कलर भी हो गया अभी ये चलेगी चल गई गेम अभी ये उल्लू एक जैसे मिलाने हैं ऐसे तीनों गेम प्ले हो जाएगी रेड पे चलते हैं ब्लू पे करेंगे ब्राउन पे चलते हैं और ग्रे के साथ ग्रीन मिलाएंगे
नेक्स्ट राउंड में काफ़ी करेंगे। ग्रीन है, कैरेट कलर है, कैरेट कलर, ब्लू कलर, ग्रे कलर, अब इन सबको अलग अलग करेंगे। अलग होंगे अलग होंगे तो ये खुद ब खुद उड़ जाएंगे, नेटवर्क मुकम्मल हो जाएगा। ग्रीन वाले उड़ गए, ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर पूरा ये ग्रे भी गया, और ब्लू कलर के बाद नेक्स्ट लेवल लेवल 5 अच्छी गेम है। ग्रीन कलर भी ले लेते हैं, ये ग्रीन कलर पूरे हो गए, और ब्लू ये पूरे हो गए। ये भी हो गया पिंक कलर में। अभी ये चलेगी, हाँ चल गई गेम। अभी ये उल्लू एक जैसे मिलाने हैं ऐसे, ये गेम ये रेड दिखाई ब्लू दिखाएगी, ब्राउन के साथ में और ग्रे के साथ ग्रीन लगाना। My channel, subscribe, like, share and comment.
ये उल्लू एक जैसे मिलाने हैं ऐसे, ये गेम पूरी हो जाएगी। ये रेड दिखाओ।